रोज तो जगह जगह बार बे की उपार्टी का इस्लाबाद कराची लाहौर पिशावर कोयटा समेत कई शहरों में फूड स्वीट पर रश रान मटन कड़ाही, सब्जी और सीख कबाब पर भी हाथ साफ चटपटे खाबों के बाद आइसक्रीम ऐसी लुत्फांदोज ईद का दूसरा रोज भी भरपूर मनाने की तैयारियाँ कल के मेजबान आज बनेंगे मेहमान अजीज रिश्तेदारों के यहाँ दावते उड़ाने का प्रोग्राम यार दोस्तों ने सिनेमा घर जाने का प्लान बना लिया बच्चों के भी सैर सफाटे के खास आहदा मुल्क भर में ईद अल मजबीबी अकीदत एहतराम के साथ मनाई गई बड़ी ईद पर हर तरफ खुशियां ही खुशियां गले शिकवे मिट गए सब गले लग गए कराची लाहौर पिशावर कोयचा और इस्लामाबाद समेत छोटे बड़े शहरों में नमाजे ईद के हजारों इतम मुल्क की तरक्की सलामती और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं मजदूम फलस्ती भाइयों ऐसी भरपूर यजहती का इजहार शहर शहर सुन्नत इब्राहिम की अदायगी समा की जानब से वतन को ढेरा मुबारकबाद वजीम का ईद की मुबारकबाद दोनों की बातचीत का शहबाज शरीफ के लेर अजम के आनुमाओं से रब की मुबारकबाद ईरानी सदर अमीर कतर कोजम ताजकिस्तान नजरबाइजान के सदर कफून पाक भारत कशीदगी के दौरान मौके पर पाकिस्तान की गैर मुतजल हमारे आरोप खराज तहसीन कहा भारत की जारियत के जवाब में बर वक्त और फैसला को एक दाम नागुजी था अमरीका और दोस्त ममालिकालस्य के वसीद में जंगबंदी को कबूल किया भारत ऐसी कश्मीर समेत तमाम तस्वीर दसविय तलबार बामानी मुजाकर के लिए तैयार है अस्करी क्यादत की ईद अगले मोर्चों पर फील्ड मार्शल के मार्का हक के गैयद आसिफ मुनीर का, का दौरा जवानों के साथ नमाज ईद अदा की मुल्क की तरक्की खुशहाली और शहदा के लिए खूब दुआएं मोरका हक और बुनिया मरसूस की कामयाबी आरोपी तहसीब कहा बेकसूर पाकिस्तानियों बच्चों और खुवान की शहादत का भरपूर बदला गया फील्ड मार्शल का जाली हद की सूरत ने दुश्मन को फैसला कुल शिक्ष देने का अजी तैयारियों आरोप मुकम्मल एहतम का इजहार मजीद कहा गत के खिलाफ कश्मीरियों की जायजोजहद को कभी भुलाया नहीं जा सकता सिफाई सलाब तो सरहदी दिफाई सूरत हाल पर ब्रीफिंग पाकिस्तान हम चाहता है लेकिन भारतीय हुकूमत मुजाकर में संजीदा नहीं मोदी सरकार अपने अवाम से भी झूठ बोल रही है भारत पानी को बतौर इस्तेमाल कर रहा है जो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं कोई भी मूल्य तरफा तौर पर मोतल नहीं कर सकता सिफारती वक्त के सरबरा बिलावल भुट्टो की वॉशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा इंडिया पाकिस्तान में दहशत गर्दी की कार्रवाईओं में मुलाब्बे भारतीय हाजिर सर्विस नेवल ऑफिसर कलभूषण यादव को बलोचिस्तान ऐसी गिरफ्तार किया गया अमरीकी चैनल न्यूज ऐसी गुतव करते हुए कहा पाकिस्तान और भारत को सिर्फ सदर ट्रंप ही मुजाकर की मेज पर बैठा सकते हैं बातचीत होगी तो कश्मीर दहशत और पानी समेत तमाम मसाय बहस आएंगे भारत को बलोचिस्तान में दहशत की पुष्प छोड़ना होगी दाखलाकवी का, का दौराजों के, के साथ नमाजे ईद की अदायगी पाक फौज की पाकिस्तान के तहफुज की जमानत है यादगार आरोप हाजिरी दी फूल चढ़ाए सिंध का बजट तेरह जून को पेश किया जाएगा वजी मुराद अली शाह का कहना है विफा ऐसी मिलने के बाद तनखाही बढ़ाने ऐसी मुताल फैसला करेंगे सिंधा दार तबके को रिलीफ देगा विभाग भी ऐसा ही करेगी और नस्ली कसाब कहने वाले घन चक्कर जानवरों ने होश उड़ा दिए दिन में तारे दिखा दिए ईद उल अजहा के पहले दिन कई जानवरों ने दौड़े लगवा दी कहीं बैल बिभर गया तो कहीं अनाड़ी फसाई की धुलाई हुई पेशावर में कुर्बानी का बैल रस्सी ऐसी छुड़वा कर भाग निकला पंजाब भर में ईद पर सफाई का सबसे बड़ा ऑपरेशन कंट्रोल रूम्स और सेफ सी कैमरों के जरिए तमाम अजला की निगरानी वजीर आला पंजाब नवाज का कहना है एक लाख तीस हजार सत्रह पंजाब एहलकार और तीस अरब की मशीनरी लगाई गई मरियम कहती है पंजाब सफाई के से अपना रिकॉर्ड तोड़ेगी ईद का पहला दिन शहर ने सफाई सुथराई के मसाइल कराची के शहरियों के बरवक अलाइशन ना उठाने आरोप छपे मेयर कराची सॉलिड वेस्ट के अमले पर बरह शोकस नोटिस जारी मुर्तजा बहाब का कहना है शहर कायद को साफ रखना मिशन है जो काम नहीं करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी जामे मस्जिद श्रीनगर सात बरस से नवाज ईद के इज्त ऐसी महरूम काबिज भारतीय फोर्सेज ने जामे मस्जिद को ताले लगा दिए ईदगाह पर भी इज्तम होने नहीं दिया गया अमरबाज उमर फारूक नजरबंद अक्सरियती आबादी को इबादत के हक़ से महरूम रखने पर कठपुतली इंतजामिया की खामोशी शर्मनाक है और यत रहन का सोशल मीडिया पर पैराम गजा में ईद के दौरान भी इसराइली शफाकियत नाम की तकसीम के दौरान एक बार फिर इसराइली फौज की फायरिंग आठ फलस्ती शहीद चौबीस घंटे में पिछयानवे शहादतें तादाद चौबीन हजार सात सौ बहत्तर हो गई मुजाहिदीन से झड़पों के दौरान मजीद चार इसराइली फौजी हलाक हुए गजा में भाई की शहादत आरोप बहन आरोप गम का पहाड़ टूट पड़ा शोहर बच्चों के लिए खाना लेने गया लाश वापस आ गयी बीबी की आहुबुका नौजवान लाशें उठाने में मसरूफ अस्पताल जख्मी बच्चों की चीखों ऐसी गूंज उठे यूक्रेन के दूसरे बड़े शहर खारकेव पर अब तक का सबसे बड़ा मिसाइल हमला रूसी फौज में कई ड्रोन और मिसाइल दिए तीन जख्मी जनूबी शहर खैर को भी निशाना बनाया गया ईद के रंग अपनों के संग सबक और मौजूदा क्रिकेटर्स ने घरवालों के साथ ईद मनाई साजिद खान ने बच्चों शोब मलिक ने अहलिया की हमारा तस्वीर शेयर की उमर अकमल ने कुरबानी की जानवर के साथ पोस्ट बनवाए बाबर आजम नसीम शाह शाहन शाह सलमान आगाज शाय मयू की ईद आरोप मुबारकबाद और मसद मौके आरोप दूसरों का भी ख्याल रखें खात क्रिकेटर्स का पह अमेरिका की कोको गॉफ में फ्रेंच ओपन में वुमेन अपना नाम कर लिया फाइनल में बेलारूस की आरियाना सबालिंका को शक्स दी कोकोगॉ ने सबालिंका को छह सात छह चार और छह दो ऐसी हरा दिया गजा में भाई की शहादत पर बहन पर गम का पहाड़ टूट पड़ा शहर बच्चों के लिए खाना लेने गया लाश वापस आ गई पीडी की आहुक नौजवान लाशें उठाने में मसरूफ अस्पताल जख्मी बच्चों की चीखों से गूंज उठे यूक्रेन के दूसरे बड़े शहर खारकेव पर अब तक का सबसे बड़ा मिसाइल हमला रूसी पास में कई ड्रॉन्स और मिसाइल दाग दावती तीन हलाक जख्मी जनूबी शहर को भी निशाना बनाया गया के रंग अपनों के संग सबक और मौजूदा क्रिकेटर्स ने घर वालों के साथ ईद मनाई साजिद खान ने बच्चों और शोब मलिक ने के हमरा तस्वीर शेयर की उमर अकमल ने कर्बानी के जानवर के साथ पोस्ट बनवाए बाबर आजम नसीम शाह शाहिंद शाहरीदी सलमान आगा शायन मयूब की ईद पर मुबारकबाद पूर्व मौके पर दूसरों का भी ख्याल रखें खुवा क्रिकेटर्स का पैगाम चीन की पाकिस्तान को फिफ्थ जनरेशन जय थर्टी फाइव स्टेल्थ लड़ाका तैयारी और जदीद तरीन मिजाइल डिफेंस सिस्टम देने की पेशकश एक लाख पाकिस्तानियों को आई टी और ए आई की तरबियत दी जाएगी तीन आशारिया सात अरब डॉलर कर्ज की अदायगी भी अदायर की जाएगी भाजपा की गलियों में ईद के रोज भी मौत का रंग नन्हे फरिश्ते आज भी भूखे खाना न मिलने पर बिलकते रहे दो बेटे खोने वाली मां की आहों से दुनिया को जगाने की कोशिश इसराइल की जानव से बारूद की बारिश मजीद नौ शहादतें हान यूरो मुजाहिदीन का मुंहतोड़ जवाब पाँच जमुई मार दिए मेरा इलॉन मस्क से बात करने का कोई इरादा नहीं अमरीकी सदर की साफियों से गुफ्त कहा इलॉन मस्क के हुकूमती वाहिदों को खत्म करने पर गौर कर रहे हैं पाक भारत जंग का भी तस्करा कहा दोनों मालिक अगले मरले में जौली हथियार इस्तेमाल कर सकते थे मेरे तजारत से मुताल बात करने पर दोनों मुल्कों ने जंग रोकी यूक्रेन ने प्यूटन को बम्बारी का जवाब खुद पेश किया रूस यूक्रेन जंग का जिम्मेदार बाइडन को करार दिया चुके। ये सच है अमरीकी सदर ग्यारह बार गए उन्होंने सरेंडर करवाया ट्रंप के बयान आरोप भारतीय वजीर आजम के से एक लफ्ज भी नहीं निकला राहुल गांधी की फिर चढ़ाई इंडियन अपोजिशन लीडर ने अपने ही वजी आजम को निशाने आरोप ले लिया बांग्लादेश में आम इंतबाब आइंदा बरस अप्रैल में होंगे तफसी रोड मैप इलेक्शन कमीशन देगा ऊबरी हुकूमत के सरबराह मोहम्मद यूनिस का ऐलान कहा इलेक्शन का फैसला गवर्नेंस और इंतजामी इस्ताहा दे किया मुलाजमीन को महंगाई के तनासब से रिलीफ मिलेगा नए बजट में तनखा में 10 फीसद इजाफेट एक ऐसी सोलह तक के मुलाजमीन के लिए तीस फीसद की तजवीज फैसला हती जून को काबीना शास में करेंगे इकतदी सर्वे नौ जून को जारी होगा अस्पताल तो जख्मी बच्चों की चीखों ऐसी गूंज उठे यूक्रेन के दूसरे बड़े शहर खारकेफ आरोप अब तक का सबसे बड़ा मिसाइल हमला रूसी पास में कई ड्रॉन और मिसाइल दावती तीन अफरा हिलाफ बी जख्मी जनूबी शहर खैसौन को भी निशाना बनाया गया ईद के रंग अपनों के संग सबक और मौजूदा क्रिकेटर्स ने घरों के साथ ईद मनाई साजिद खान ने बच्चों और शोब मलिक ने एहलिया के हमारा तस्वीर शेयर की उमर अकमल ने कर्बानी के जानवर के साथ पोस्ट बनवाए बाबर आजम नसीम शाह सलमान आगा आगाज की ईद पर मुबारकबाद पुरमसरत मौके पर दूसरों का भी ख्याल रखें खीन क्रिकेटर्स का पैगाम अमेरिका की ने ओपन में वुमेन करता हूं कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफ़िज